टेस्ट ने दिखाया दोनों किडनीज फेल, यूरिन बंद, 7 डायलिसिस सेशंस हुए। ये ट्रेजेडी नई नहीं है। पिछले 1 सदी से एक केमिकल, ये वही केमिकल है जो एंटी फ्रीज और इंजन कूलेंट यूज किया जाता है। जब मौत 10 से ज्यादा हो गई तब एक्शन लिया गया। ड्रग कंट्रोल और इंस्पेक्टर्स सस्पेंड हुए। कोल्ड रिफ कॉफ सिरप एक आम दवा